बावर्ची खाने में खाना पकाने के दौरान अजीब सी आवाज। सोशल मीडिया पर वायरल सांप का किचन में मौजूद वीडियो सामने आया है। सांप अमूमन घर के आसपास या जंगलों में टेलों में पाए जाते हैं, लेकिन अचानक बावर्ची खाने में एक सांप नमूदार हुआ। यह वाकया भद्राद्री कोट्टमगुडम जिले के ऐश्वर्यापेट में मल्का अर्जुन राव के घर में पेश आया। 24 अगस्त बरोज हफ्ते की शाम ऐश्वर्यापेट में घर के बावर्ची खाने में खाना पकाने मल्का अर्जुन राव की बीवी गई थी। तभी इसने एक अजीब सी आवाज सुनी और ऊपर देखा। गैस के चूल्हे पर सांप को बैठा देखकर घबरा गई और खौफ से चीखते हुए बाहर भागी। इसकी चीखें सुनकर पड़ोसी भी उसके घर के अतराफ जमा हो गए और महकमे जंगलात के ओहदेदारों को इसकी इत्तला दी। हक्काम ने सांप पकड़ने वाले को बुलाया और कोबरा सांप को पकड़ा, जिस पर घर वालों ने राहत की सांस ली।